आपका नाम बताइए। अमित भावसार। कहाँ रहते हैं? मैं एमपी देवास में। जी, क्या परेशानी थी आपको? मुझे पॉपिंग नेक की और गर्दन में कुछ प्रॉब्लम्स थी, क्या जिससे मुझे दर्द क्या क्या होता होता था। था इसमें आपको? उसमें सर दर्द होना, सर भारी होना, और थोड़ा सा चक्कर जैसा लगना। हाँ, ठीक है। कब से हो रहा था ये आपको? और ये अराउंड मुझे 5 to 6 months हो गए थे, और मैं इसको अवॉइड कर रहा था। ठीक है, थोड़ी परेशानी बढ़ गई इसमें। ठीक है। जैसे आपकी यहाँ पे 4 सिटिंग्स हुई हैं, तो 4 सिटिंग्स में कैसा है आपका रिजल्ट? और हाँ, मतलब बहुत बहुत ज़्यादा उसमें कह सकते हैं अपन, डिफरेंस है आपको पहले से और अभी में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अच्छा है। और अच्छा है, मतलब अभी कम दर्द भी कम है, हाँ, और ठीक है। एडजस्टमेंट भी सही है। मतलब गर्दन ऐसा लगता नहीं कि मुझे चटकाने की ज़रूरत है ज़्यादा, अच्छा, तो अच्छा लगता है। ठीक है। अब जो है इसके लिए आपने कहीं दिखाया था इस परेशानी को और लेके? इसके लिए मैं 2 से 3 जो फिजियोथेरेपिस्ट हैं उनको पहले दिखा चुका था। हाँ, और वो ये मतलब मुझे एक्सरसाइज ही सजेस्ट की थी उन लोगों ने, हाँ, लेकिन इतना इफेक्टिव नहीं था वो। ठीक मुझे है। उससे थोड़ा कम फ़र्क नज़र आया था। अच्छा, और यहाँ उसके पर बाद जैसा आपको ट्रीटमेंट किया है, एडजस्टमेंट हुए, उसमें आपका और कैसा है? जी, ऐसा जो एडजस्टमेंट है वो कहीं पर भी नहीं किया था किसी ने भी, अच्छा, और अच्छा। आपने किया, इससे मुझे मतलब फ़र्क दिखता है उससे। ठीक है। फर्स्ट सिटिंग के बाद में कितना रिलीफ हो गया था आपको? फर्स्ट सिटिंग के बाद तो मुझे बहुत ज़्यादा फ़र्क महसूस हुआ था, क्योंकि एकदम से आप मतलब ट्रीटमेंट लिया तो एकदम मुझे बहुत अच्छा डिफरेंस पता चला था। ठीक लाइक है। 30-40% उसी टाइम पता चला था। ठीक है। यहाँ का पता कैसे चला था आपको? और मैंने इंटरनेट पर सर्च किया था कि ओके। जो कायरोप्रैक्टर है, जो एडजस्टमेंट ठीक करते है। हैं, वो कहाँ पर है इंदौर में, और कौन है मतलब जिनका फीडबैक अच्छा है। ठीक है। तो मुझे आपका उसमें सजेशन तो मिला आपने था जैसे सबसे पहले। फीडबैक देखे थे, रिव्यूज़ देखे थे, तो या आपको उसमें लगा सही है? हाँ, मुझे लगा कि सही है, लोग उसमें दे रहे हैं अच्छे फीडबैक, तो मुझे लगा कि आपको विजिट करना चाहिए। तो फिर मैंने आपसे कॉन्टैक्ट किया और फिर मिलकर आया। ठीक है। सेटिस्फाई हैं आप ट्रीटमेंट से? या सेटिस्फाइड। थैंक यू।